बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। ये आवाज़ आपने सुनी, अक्सर औक़ात इंजन में से क्लच प्रेस करते वक्त इस तरह की आवाज़ आना शुरू हो जाती है और ये आवाज़ इंतहाई डेंजरस है, कोई बड़ा नुकसान भी कर सकती है। इस आवाज़ को इंतहाई कम बजट में अगर आप खुद ठीक करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं और ये किस चीज़ का फॉल्ट होता है और इससे क्या बड़ा नुकसान हो सकता है, आज की इस वीडियो में आपके साथ कंप्लीट डिटेल शेयर करते हैं। अब जैसा कि आपने देखा कि क्लच प्रेस करते ही आवाज़ आना शुरू होती है और जैसे ही क्लच छोड़ देते हैं तो आवाज़ जो है वो ख़त्म हो जाती है। तो ये इस चीज़ का इंडिकेशन है कि जो फॉल्ट है वो क्लच साइड कवर में से हो सकता है। तो उसके लिए हमें क्लच साइड कवर जो है बाइक का वो मुकम्मल तौर पे खोलना पड़ेगा। अब साइड कवर जो है वो खुल चुका है। अब ये जो आवाज़ होती है जो आपने वीडियो के शुरू में सुनी, ये दो चीज़ों की होती है। क्लच प्रेस करने से जब भी कोई भी इंजन में से आवाज़ आए, या तो ये बैरिंग जो है इसकी आवाज़ होती है या फिर वेट बैरिंग की आवाज़ होती है और ज़्यादातर चांसेस में ये जो आवाज़ है क्लच बक्सा बैरिंग की ही होती है। और चाइना बाइक में अमूमन 6001 नंबर का बैरिंग डलता है और कुछ बाइक्स में 6000 नंबर का भी बैरिंग डलता है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि वाकई इस चीज़ की आवाज़ है? तो सबसे पहले आप बैरिंग को इस तरह करके रोटेट करेंगे तो आपके हाथ में आपको धड़क फील होगी। और दूसरे नंबर पे आप इस तरह करके इसकी फ्री प्ले जब आप चेक करेंगे तो इसके अंदर फ्री प्ले जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा होगी, क्योंकि जब आप क्लच प्रेस करते हैं ये जो अंदर वाली कोन है सारा प्रेशर इसी कोन पे आता है और जब इस पे सारा प्रेशर आता है तो गोलियां होती हैं वो आवाज़ करने लग जाती हैं या फिर डैमेज हो जाती है या कोई गोली टूट जाती है। अगर आप इस आवाज़ को इग्नोर करके बाइक को ऐसे ही चलाते रहेंगे तो क्या होता है कि ये बैरिंग बहुत छोटा होता है, ये बैरिंग जो है वो टूट जाता है और जब ये बैरिंग टूट जाता है इसके अंदर छोटी छोटी गोलियाँ होती हैं और वही गोलियाँ जो हैं इंजन के किसी भी पार्ट में आके इंजन के पार्ट्स को डैमेज कर सकती हैं और इतना डैमेज कर सकती हैं कि वो पार्ट्स जो है हो सकता है आपको तब्दील करवाना पड़े। यानी अगर इन ड्राइवर्स में आ गया, बक्सा गरारी में आ गया तो वो टूट भी जाती हैं। तो इस चीज़ से आपने बचना है। आपकी बाइक में कभी भी इस तरह की आवाज़ आपको फ़ील हो तो आपने मैकेनिक के पास जाना है। अगर आप ख़ुद चेक कर सकते हैं, ख़ुद आपके पास टूल्स हैं, ख़ुद रिपेयर कर सकते हैं, तो यही मेथड है जो मैं आपको बता रहा हूँ। जस्ट अब हमने ये बैरिंग निकाल लिया, नया बैरिंग फ़िट करना है और जो चीज़ें हमने जैसे खोली हैं 1 बाई 1 वैसे फ़िट कर देनी है। सिंपल सा मेथड है। चाइना बाइक में अमूमन 6001 नंबर का बैरिंग डलता है और कुछ बाइक्स में 6000 नंबर का बैरिंग डलता है। तो इस बाइक में 6001 नंबर का बैरिंग फ़िट होना है और वो हम फ़िट कर रहे हैं क्रॉनलीफान कंपनी का। क्रॉनलीफान कंपनी की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है और कीमत भी इंतहाई मुनासिब होती है। क्रॉनलीफान कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप क्राउन ई शॉप से भी परचेज़ कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको 15% डिस्काउंट चाहिए, डिस्काउंट कोड वाली जगह पे आप लिखेंगे PBR15 ऑफ तो 15% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। पाकिस्तान के किसी भी शहर में क्रॉनलीफान कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप मंगवा सकते हैं। अब इंजन के अंदर जो भी बैरिंग आपने फ़िट करना है, बैरिंग की ये वाली सील जो है ज़रूर निकाल लेनी है। बैरिंग फ़िट करने से पहले जगह को आपने अच्छी तरह वाश कर लेना है। नया बैरिंग जो है वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से फिट।
अब हमने क्या करना है, अगर जैन ठीक हो पहले वाला तो आपने जैन वही रहने देना है, अगर जैन ख़राब हो तो जैन ज़रूर रिप्लेस करना है। जैन कैसे ख़राब होता है, अक्सर औक़ात साइड कवर खोलते हुए एक तो जैन फट जाता है, दूसरे नंबर पे जैन हार्ड हो जाता है। जब अगर जैन हार्ड हो तो उसको रिप्लेस कर देना बेहतर है। अगर जैन हार्ड ना हो, ठीक हो, तो फिर हल्की हल्की सिलिकॉन लगा के भी आप फिट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बाइक अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुकी है। अब बाइक को स्टार्ट करके चेक करते हैं क्लच प्रेस करके क्या वो आवाज़ अभी भी आ रही है या नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह आवाज़ जो है वो बिल्कुल ठीक हो चुकी है। क्लच बैरिंग का ही प्रॉब्लम था, लेकिन अक्सर औक़ात वेट बैरिंग की वजह से भी इस तरह की आवाज़ आती है। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।